નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુટેકનો નો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ દસ વિષય હિન્દી માં પ્રકરણ નંબર છ કાલિદાસ કા પ્રાણી પ્રેમ આજે આપણે પ્રકરણ છ ના સ્વાધ્યાય પ્રશ્નોના જવાબ મેળવીશું सौ प्रथम प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए एक घायल हुआ था अ कालिदास मल्लिका क दंतुल अंबिका तो जवाब थे क दंतुल त्यार नंबर बे कालिदास हरिण शावक के अंगों पर खाली जगह का लेप लगाना चाहते थे हवाई तेल मरहम ध्रुत तो जवाब थे ध्रुत त्यारीजू मेरी वेशभूषा ही इस बात का परिचय देती है कि मैं यहाँ का निवासी नहीं हूं यह वाक्य कौन किस से कहता है कालिदास दंतुल से दंतुल कालिदास से मल्लिका दंतुल से दंतुल मल्लिका से तो जवाब आवश्यक ब दंतुल कालिदास से त्यार पछी सवाल नंबर चार उज्जैनी की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति कालिदास को किस लिए जानता है अ ऋतु संहार के लिए ब गीत संहार के लिए क संगीत संहार के लिए ड नाट्य सहार के लिए तो जवाब अ संहार के लिए प्रश्न नंबर निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए प्रश्न नंबर एक चे, कालिदास कौन थे तो जवाब कालिदास संस्कृत भाषा के महान साहित्यकार थे त्यार नंबर बे हिरण शावक किसके बाणों से घायल हुआ था तो एनो जवाब हरिण शावक दंतुल के बाणों से घायल हुआ था त्यार सवाल नंबर त्र कालिदास हिरण को कहाँ ले गए तो एनो जवाब कालिदास हरिण शावक को मल्लिका के घर ले गए त्यार सवाल नंबर चार अंत में दंतुल ने कालिदास को कैसे पहचाना तो एनो जवाब मल्लिका द्वारा परिचय पाकर दंतुल ने कालिदास को पहचाना प्रश्न नंबर त्रम्न निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए सवाल नंबर के रुष्ट होने के पीछे मल्लिका मल्लिका क्या अनुमान करती है तो का कालीदास के साथ बरसात में बाहर गई थी इसलिए वह बुरी तरह भीग कर घर लौटी थी मल्लिका अनुमान करती है कि उसकी माँ के रुष्ट होने का यही कारण है त्यार पी सवाल नंबर बे दंतुल कौन था वह मल्लिका के घर कैसे पहुंचा जवाब दंतुल उज्जैनी राज्य का राजपुरुष था उसके बाद से एक हरिण शावक घायल हुआ था हरिण शावक अपनी जान बचाने के लिए कालिदास की गोद में आ गया था कालिदास का रास्ते में टपकते खून को देखते हुए राजपुरुष दंतुल अपने शिकार को खोजते हुए मल्लिका के घर पहुंचा था सवाल नंबर तरह मल्लिका ने दंतुल को हरिण शावक के लिए हठ न करने के लिए क्यों कहा जवाब दंतुल कालिदास से घायल हरिण शावक लेने पर अड़ा हुआ था मल्लिका ने दंतुल से कहा कि तुम्हारे लिए घायल हरिण शावक को पाना अधिकार का प्रश्न है जबकि कालिदास के लिए उसे न देना संवेदना का प्रश्न है अधिकार के प्रश्न से संवेदना का प्रश्न अधिक महत्वपूर्ण है इसीलिए मल्लिका ने दंतुल को हरिण शावक के लिए हट न करने के लिए कहा तार पी सवाल नंबर चार कालिदास दंतुल को अपराधी न मानने के लिए क्या तर्क देता है एनो जवाब आप लखी सकी है की दंतुल ने जिस क्षेत्र में हरिण शावक का अखोट किया था उस क्षेत्र में हरिणों का आखेट करना मना था राजपुरुष दंतुल बाहर से आया था इसीलिए उसे यहाँ के नियम की जानकारी नहीं थी कालिदास दंतुल को हरिण शावक का आखेट करने के लिए अपराधी न मानने के लिए यह तर्क देते हैं। प्रश्न नंबर पांच उज्जयनी की राज्यसभा कवि कालिदास का सम्मान किस तरह करना चाहती है तो इना जवाब में आप लखी सकिए कि उज्जयन की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति ऋतुसंहार के लेखक कवि कालिदास को जानता है सम्राट ने स्वयं ऋतुसंहार पढ़ा है और उसकी प्रशंसा की है इसीलिए उज्जयनी की राज्यसभा कवि कालिदास को राजकवि का सम्मान देकर उन्हें सम्मानित करना चाहती है प्रश्न नंबर चार जी निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए जेमा सवाल नंबर एक है घायल हरिण शावक को बचाने के लिए कालिदास ने क्या क्या, क्या किया तो जवाब मे लिखी सकी राजपुरुष दंतुल के बाण से घायल होकर हरिण शावक अपनी जान बचाने के लिए कुलाचे भरता हुआ कालिदास की गोद में आ गया था तब कालिदास ने उसे अपनी गोद में समेटकर उसके घायल बदन को सहलाते हुए उसे तरह तरह से शांत बना दी थी ठीक उसी तरह जैसे वो किसी पायल बच्चे को पुचकार कर धीरज बंधा रहे हो मल्लिका के घर उन्होंने उसे दूध पिलाया जिससे उसे राहत मिली मल्लिका के घर राजपुरुष ने हरिण शावक को अपनी संपत्ति बताते हुए कालिदास से उसे सौंप देने का हट किया तो कालिदास ने स्पष्ट शब्दों में उसे जवाब दिया कि इस क्षेत्र में अखोट नहीं होता और यहाँ हरिण शावक पार्वत्य भूमि की संपत्ति है कालिदास अंत में राजपुरुष की परवाह नहीं करते और घायल हरिण शावक को अपने साथ लेकर अपने घर जाने के लिए निकल पड़ते हैं इस प्रकार कालिदास ने हरिण शावक को बचाने के लिए हर संभव प्रयास किया। ત્યારपछि जो सवाल नंबर 2 कालिदास हरिण शावक को क्यों बचाना चाहते हैं तो इसका जवाब हम आपड़े लिख सके कि कालिदास एक संवेदनशील व्यक्ति थे। उनके हृदय में प्राणियों के प्रति बहुत प्यार था। वे उस पार्वत्य भूमि के निवासी थे जहां लोग पशु पक्षियों को अपनों में से अर्थात अपने मित्र मानते थे कालिदास के क्षेत्र में हरिणों का आखिर अपराध माना जाता था। आहत हरिण शावक को देख वे स्वयं आहत थे और उसे हर हालत में जीवित रखने का प्रयास कर रहे थे उन्होंने राजपुरुष दंतुल से स्पष्ट शब्दों में कह दिया था कि यह घायल हरिण शावक उनकी पार्वत्य भूमि की संपत्ति है वह यह सोचकर भूल कर रहा है कि वे इसे उसे सौंप देंगे इन पंक्तियों से प्राणियों के प्रति कालिदास के प्रगाढ़ प्रेम का पता चलता है जिस व्यक्ति के मन में प्राणियों के प्रति इतना प्रेम हो वह एक घायल हरिण शावक की जान बचाना क्यों नहीं चाहेगा मुख प्राणियों की रक्षा करना हर व्यक्ति का कर्तव्य है इसीलिए कालिदास हरिण शावक की जान बचाना चाहते थे प्रश्न 25 से सवाल नंबर 3 हरिण श्रावक के लिए कालिदास और दंतुल के बीच में हुए संवाद को अपने शब्दों में लिखिए आपड़े आप प्रश्नों का जवाब कई का रीते लिखी सकिए कि राजपुरुष दंतुल के बाण से आहत हरिण श्रावक को अपनी बाहों में लेकर कालिदास मल्लिका के घर आता है तभी हरिण श्रावक के शरीर से टपकती हुई खून की बूंदों के सहारे राजपुरुष दंतुल वहां पहुंचता है और कालिदास से हरिण शावक की मांग करता है इस बात को लेकर दोनों के बीच संवाद होता है दंतुल कालिदास से कहता है कि वे उसके बाण से आहत हरिण शावक उठा लाए हैं, वह उसकी संपत्ति है इसीलिए वे उसकी संपत्ति लौटा दी इसके जवाब में कालिदास कहते हैं कि जिस क्षेत्र में उसने हरिण शावक पर बाण चलाया है उस प्रदेश में हरिणों का आखोट नहीं होता वहाँ बाहर से आया है इसीलिए उसे इस जुर्म के लिए अपराधी नहीं माना जा रहा है यही क्या कम है बंतुल फिर कहता है कि अपराध का निर्णय क्या उन जैसे ग्रामीण करेंगे वहां राजपुरुषों के लंबे अधिकार की धोस जमाता है और हरिण शावक को अपनी संपत्ति बताते हुए दे देने के लिए कहता है कालिदास कहते हैं कि हरिण शावक पार्वती भूमि की संपत्ति है इसके बाद कालिदास घायल हरिण शावक को लेकर अपने घर रवाना हो जाते हैं त्यार प्रश्न नंबर पांच आशय स्पष्ट कीजिए जनो सवाल नंबर एक छे तुम्हारे लिए प्रश्न अधिकार का है उनके लिए संवेदना का है तो जवाब में आप की जान बचाने वाले दोनों में बहुत फर्क होता है शिकारी को शिकार करके किसी के प्राण लेने में कोई झिझक नहीं होती बल्कि वह इसे अपनी बहादुरी और मनोरंजन के रूप में देखता है वह शिकार करना अपना शौक मानता है और शिकार पर अपना अधिकार मानता है पर संवेदनशील व्यक्ति का हृदय किसी घायल प्राणी को देख कर द्रवित हो उठता है वह उसका प्राण बचाने के लिए अपनी जान लड़ा देता है अधिकार जताने वाला व्यक्ति प्राण लेने पर खुश होता है जबकि संवेदनशील व्यक्ति किसी की जान बचाकर खुश होता है यदि कोई किसी को प्राण दे नहीं सकते तो उसे किसी का प्राण लेने का भी अधिकार नहीं है त્યાર પછી سوال નંબર 2 ય હરીણ શાવક પાર્વત્ય ભૂમિ કી સંપત્તિ હે રાજપુરુષ ઓર ઇસી પાર્વત્ય ભૂમિ કે નિવાસી હમ ઇસકે સજાતીય હે તો એના જવાબ માં આપડે લખી સકીએ પાર્વત્ય ક્ષેત્ર મે મનુષ્ય ઓર પશુ પક્ષી મે કોઈ અંતર નહીં હે દોનો પ્રાણ ધારી હે ઓર ઘાયલ હોને પર દોનો કો હી દર્દ હોતા હે ઇસलिए પર્વતીય ભૂમિ મે મનુષ્ય और पशु पक्षी में सजातीय रिश्ता है इस भूमि में जैसे मनुष्य को मारना अपराध है ठीक उसी तरह पशु पक्षियों को मारना भी अपराध है इस क्षेत्र में कोई व्यक्ति किसी पशु का शिकार कर उसे अपनी संपत्ति जताना चाहे तो यहाँ के निवासियों को यह कदापि बर्दाश्त नहीं होता इसीलिए कालिदास राजपुरुष दंतल से यह वाक्य कहते हैं कि पार्वती भूमि के पशु पक्षी की जान बचाने के लिए इस क्षेत्र के लोग अपनी जान लड़ा देते हैं क्योंकि वे इन्हें अपने से अलग नहीं मानते त्यार पीछे प्रश्न नंबर यानी सूचना शब्द का अर्थ बताकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलू आस्तरण तो एनो अर्थ है बिछोना अथवा गद्दा એનો વાક્ય પ્રયોગ આપણે કંઈક આ રીતે કરી શકીએ કે કાલિદાસને હરીન શાવક કો આસ્તરણ પર બિઠાને કે લીએ કહા બીજું રુષ્ટ તો નારાજ અથવા તો ખફા તેનો વાક્ય પ્રયોગ મલ્લિકા કી મા રુષ્ટ હો ગઈ થી ત્યાર પછી છે દુર્વા તો દૂબ એક પ્રકાર કી ઘાસ વાક્ય વન મેં હરીણ શાવક કોમલ દુર્વા ખા રહા હૈ ચોથું છે આખેટ તો એનો અર્થ છે શિકાર वाक्य पक्षियों का आखेट करना पहलू है त्यार शरीर एनु विशेषण शारीरिक बीजु गांव तो गवार प्रदेश तो प्रादेशिक दिन तो दैनिक पीड़ा तो पीड़ित ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર આઠ ભાવવાચક જેમાં પહેલું છે કોમલ એની ભાવવાચક સૂચના છે દો દો સમાનાર્થી શબ્દ લીખીએ જેમાં પહેલો સવાલ છે લહુ તો એના સમાનાર્થી શબ્દ રક્ત ખૂન રુધિર ત્યારબાદ બીજું હરીણ તો મૃગ સારંગ ત્યારબાદ ત્રીજું છે ઋતુ તો માધ મોસમ ઋત ચોથું દૂધ તો પૈ ગોરસ દોહજ ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર દસ સવિગ્રહ સમાસ ભેદ બતાવીએ પહેલું અનુસરણ તો શરણ કે બાદ શરણ અવ્યયી ભાવ સમાસ ત્યાર પછી બીજું હિરણ શાવક હિરણ કાશાવક તત્પુરુષ સમાસ ત્યાર પછી ત્રીજું છે પ્રતિદિન